वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम इस लेक्चर में सीखने वाले हैं बर्ड्स नेम इन इंग्लिश एंड हिंदी। पक्षियों के नाम आज हम इस लेक्चर में अच्छे से सीखने वाले हैं। तो आप लोग ये वीडियो एंड तक जरूर देखना और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और सबके साथ वीडियो को शेयर कर देना। तो हमने पिछले वाले लेक्चर में जो एनिमल्स नेम हिंदी, मराठी और इंग्लिश में सीख लिए है उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आप लोगों ने नहीं देखा तो जरूर देख लीजिए। ऐसे ही बहुत सारी वीडियो देखने के लिए आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ईगल, ईगल को हम हिंदी में गरुड़ बोलते हैं। कॉक, कॉक को हम हिंदी में मुर्गा बोलते हैं। पीकॉक, पीकॉक को हम हिंदी में मोर बोलते हैं। पेहन, मोरनी। स्वान, हंस। क्वेल, बटेर। डकलिंग, बतख का बच्चा। वुडपेकर, कटफोड़वा। पायगॉन, कबूतर। पैरट, तोता। क्रेन, सारस। ड्रेक, नर बत्तख। हवाक, बाज। कुको, कोयला। पेंगुइन, पेंगुइन। क्राउ, कौआ। वीवर बर्ड, बुनकर पक्षी। ह्यूमिंगबर्ड, गुंजन पक्षी। नाइटिंगेल, बुलबुल। डव, पाखता। किंगफिशर, नीलकंठ। स्टारलाइन, मैना। स्पैरो, गौरैया। गैंडर, नरहंस। वल्चर, गिद्ध। पैट्रिज, तीतर। ऑस्ट्रिच, शुतुरमुर्ग। डक, मादा बदक। ओवल, उल्लू। काइट बर्ड, चील। तो आज हमने इस लेक्चर में कुछ बर्ड्स के पिक्चर्स देख लिए हैं और उनके नेम्स भी आज हमने इस लेक्चर में सीख लिए हैं। तो ऐसे ही बहुत सारे एजुकेशनल नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और आप बेल आइकॉन पर क्लिक करके ऑल पर प्रेस करके बहुत सारे ऐसे ही वीडियो देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू।